दोस्तों, ये है ऋषिकेश की गरतांग गली। आजकल ये ट्रैक बहुत ही फेमस हो रहा है। ये ऋषिकेश से 38 किलोमीटर दूर केदारनाथ बद्रीनाथ वाले रास्ते में आगे जाके कोडियाला के पास महादेव चट्टी है। ये उत्तर काशी की गरतांग गली की तरह दिखता है। ये जगह कोटली भेल के नाम से जाना जाता है। किसी जमाने में ये रास्ता 4 धाम का पैदल मार्ग हुआ करता था। यहाँ एक वाटरफॉल भी है जो कि कोटली भेल वाटरफॉल के नाम से जाना जाता है। यहाँ आकर आप प्रकृति के साथ कुछ समय बिताए और गंगा नदी का नजारा और साथ में ठंडी ठंडी हवाओं का मजा ले सकते हैं।